अबे हो गई स्क्रीन ऑन हो गई भाई, स्क्रीन ऑन हो गई। कुछ सुना है? बोला कि लड़की टूट गई है, हम शोरूम पर चक्कर देने को आएंगे, तुम लोगों ने लड़की की चीखें सुनी, वो कहीं से हाँ तो ये देखा, फिर शोरूम स्टेशन में उनको पूरी बात नहीं बताई दी।